हाँ तो भाई लोग, आप लोगों ने दुनिया की सबसे तेज कार देखी होगी, चलो ट्रेन भी देखी होगी, पर क्या आपने दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी देखा है? चलिए मैं बताता हूँ। पेरेग्रिन फैल्कन दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी है और ये अप्रॉक्स 390 kmph यानी कि 390 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से उड़ता है। ये बहुत ज़्यादा ऊंची उड़ान भरता है और हवा में ही किसी दूसरे उड़ते हुए पक्षी का शिकार कर लेता है। ये बाज का दूर से थोड़े दूर का रिश्तेदार है और ये अंटार्कटिका को छोड़कर बाकी सभी जगहों पर पाया जाता है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।